दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कावासाकी निंजा की टॉप 5 मोस्ट ऑफ द पॉपुलर बाइक्स जो इंडिया में पूरी तरह से तहलका मचा रही हैं और वो कौन से यहाँ आइए देखते हैं। बट उससे पहले कावासाकी निंजा S2 के फैंस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट्स में अपनी फेवरेट बाइक का नाम जरूर बताना। जिसमें नंबर 5 पर आती है कावासाकी निंजा 300 जिसका एक शोरूम प्राइस है 3,43,000 रूपए और नंबर 4 पर आती है कावासाकी निंजा ZX6R एक शोरूम प्राइस है मात्र 11,20,000 रूपए और वही नंबर 3 पर आती है कावासाकी निंजा ZX10R जिसकी एक शोरूम प्राइस है इंडिया में 16 लाख रूपए और नंबर 2 पर आ जाती है कावासाकी निंजा 650 इसका एक शोरूम प्राइस है 7,16,000 रूपए। फाइनली नंबर 1 पर आती है अपनी कावासाकी निंजा S2 और इसका एक शोरूम प्राइस है इंडिया में 80 लाख रूपए। वैसे आपकी फेवरेट बाइक कौन सी, कमेंट्स में जरूर बताना।